नमस्ते दोस्तों। आज हमारे पास एक डेल का टाइनी सीपीयू 5050 आया है जिसमें नो डिस्प्ले की समस्या है। यहाँ बताया गया है कि हमने इसे कैसे ठीक किया। समस्या की पहचान। मशीन को कनेक्ट करने पर वह चालू तो हो रही थी, लेकिन स्क्रीन पर कोई डिस्प्ले नहीं आ रहा था। समाधान। हमने इसकी बायोस चिप निकाली और RT80 9F प्रोग्रामर का उपयोग करके उसे फ्लैश किया। प्रक्रिया। बायोस को सावधानी से वापस मदरबोर्ड पर लगाया और मशीन को फिर से सेट किया। परिणाम। बायोस फ्लैश करने के बाद एम्पियर एम्पियर लगभग 300 तक पहुंच गए और कीबोर्ड की लाइट जलते ही डिस्प्ले आ गया। तो इस तरह बायोस फ्लैशिंग से नो डिस्प्ले की समस्या हल हो गई।